टेजर, सूखे हुए संतरे और लॉन रोलर्स में कौन सी बात कॉमन होती है? इन तीनों को ही मूवी के साउंड इफेक्ट्स बनाने के लिए यूज किया जाता है, वो भी ऐसे अजीबोगरीब तरीकों से कि आप सोच भी नहीं सकते। सचमुच आप कभी भी ये अंदाजा नहीं लगा पाएंगे कि सूखे संतरे मूवीज में कौन सी साउंड पैदा करने के लिए यूज किए जाते हैं। ऐसा इसलिए क्योंकि हम में से ज्यादातर लोग फिल्मों के सबसे महत्वपूर्ण तत्वों में से एक को अनदेखा कर देते हैं, जो है साउंड इफेक्ट्स। तो लाइट सेबर और बहादुर शूरवीरों से लेकर चीखते हुए एलियंस, जानवरों की नकल और बाकी सब कुछ, आज हम जानेंगे कि हॉलीवुड के सबसे मशहूर साउंड इफेक्ट्स आखिर पैदा कैसे किए जाते हैं, और हम अपने खुद के भी कुछ साउंड इफेक्ट्स बनाने की कोशिश करेंगे। सबसे पहले बात करते हैं कि मूवी वाले साउंड से आखिर कैसे निपटते हैं। तो बता दें कि जब फिल्में शूट की जाती हैं तो पर्दे के पीछे के फुटेज में आप जो बड़े बड़े बूम माइक देखते हैं, उनका फोकस होता है एक्टर्स के डायलॉग्स को कैप्चर करना। डायरेक्टर और साउंड इंजीनियर बैकग्राउंड में अन्य शोर जैसे कि चलने फिरने की आवाज समेत ऐसे किसी भी दूसरे शोर को काटने की पूरी कोशिश करते हैं जो शब्दों को सुनना मुश्किल बना सकता है। बैकग्राउंड साउंड को फिर से बनाना या स्टूडियो में उन्हें ज्यादा शानदार साउंड में बदलना एक फॉली आर्टिस्ट का काम होता है, ताकि जब मूवी एडिट की जा रही हो तो एडजस्ट की जा सकने वाली वॉल्यूम के साथ साउंड को फिल्म में जोड़ा जा सके। इक्वलाइजर, कंप्रेसर और रिवर्ब से लेकर डिस्टॉर्शन इफेक्ट्स और कई दूसरे ऑडियो मिक्सिंग इफेक्ट के कॉम्बो के साथ इन फॉली आर्टिस्ट और साउंड मिक्सचर टीम की इस मिली जुली मेहनत का फाइनल रिजल्ट होश उड़ाकर रख देने वाला होता है। फॉली आर्टिस्ट का नाम अमेरिकन साउंड इफेक्ट आर्टिस्ट जैक डोनोवल फॉली के नाम पर पड़ा है, और ये साउंड एक्सपर्ट्स किसी सीन में जादू भरने का काम करने के लिए जादू करते हैं, और जब वे अपने अजीब लेकिन कमाल के काम को अच्छे से करेंगे तो आप नोटिस भी नहीं कर पाएंगे। उदाहरण के लिए फॉली आर्टिस्ट के पास कई तरह के जूते होते हैं जो स्क्रीन पर मौजूद कैरेक्टर द्वारा पहने गए जूते को पूरी तरह से कॉपी करते हैं। उनके स्टूडियो में अक्सर एक फॉली पिट होता है जहां वे रेत या मिट्टी जैसी चीजों पर चलने की आवाज पैदा करते हैं। कभी कभी पात्रों की नकल उतारने के लिए कुछ खास तरह के मूवमेंट्स की जरूरत पड़ती है, जैसे पीपीई किट पहने हुए किसी साइंटिस्ट की नकल करने के लिए पन्नी पहनना, या गहरी बर्फ में चलते हुए बूट की नकल करने के लिए प्लास्टिक के पैकेट पर कदम रखना। एक फॉली आर्टिस्ट का काम सिर्फ सेट पर चलना ही नहीं होता, और जब वे किसी साईफाई फिल्म पर काम कर रहे होते हैं तो उन्हें ऐसी आवाजें पैदा करनी होती हैं जो असल में दुनिया में मौजूद ही नहीं होती, जैसे कि अंडे से निकलता हुआ डायनासोर, वेलोरिसेप्टर बहुत पहले विलुप्त हो चुके हैं, लेकिन जुरासिक पार्क की फॉली टीम ने एक आइसक्रीम कोन को धीरे धीरे तोड़ते हुए उन्हें इस सीन में दोबारा से जिंदा कर दिया, जैसा कि मैंने भी करने की कोशिश की। बहुत बुरा नहीं है ना? लेकिन जुरासिक पार्क के रैप्टर लंबे समय तक छोटे नहीं रहते, और बड़े होने पर वो बहुत ही अजीब सी आवाज निकालते हुए एक दूसरे से संवाद करते हैं। सीन में रैप्टर बहुत ही डरावने लगते हैं, लेकिन आपको हैरानी होगी कि उनके चीखने की आवाज असल में कैलिफोर्निया के एक पुराने वाटर थीम पार्क मरीन वर्ल्ड के दो कछुओं के संभोग की आवाज है। ओरिजिनल रिकॉर्डिंग कुछ इस आवाज की तरह लगती है, जो ये कछुआ पेड़ के तने को मादा समझकर संभोग करने की कोशिश में निकाल रहा है। रुक जाओ छोटू, कोई फायदा नहीं होने वाला। खैर, रैप्टर्स पर वापस आते हैं। जुरासिक पार्क के ये हीरो जब शिकार करते वक्त गुर्राते हैं, जैसे कि इस सीन में, तो असल में आप वास्तव में किसी घोड़े की सांस सुन रहे होते हैं, यानी कि कुछ इस तरह। और जब रैप्टर्स किसी का पीछा कर रहे होते हैं तो आप एक छोटी डॉल्फिन और एक हंस की आवाज इनको साथ में सुन रहे होते हैं। यह आवाजें अकेले दम पर तो ज्यादा डरावनी नहीं लगती हैं, लेकिन जब साउंड डिजाइनर्स ने उनको आपस में मिला दिया तो एक ऐसे राक्षस की आवाज उभरी जो वाकई में प्रागैतिहासिक लगता है।
चलिए अब डायनासोर से हटकर ज्यादा आधुनिक सिनेमाई जानवरों की तरफ बढ़ते हैं। फिल्मों के बैकग्राउंड में अक्सर पक्षियों को उड़ते हुए दिखाया जाता है और एक फॉली कलाकार उनके उड़ने की आवाज को पूरी तरह से उतार सकता है। आपको सुनकर हंसी आ जाएगी। महज एक जोड़ी दस्ताने को एक साथ फड़फड़ाकर मैंने भी कुछ ऐसी कोशिश की। भले ही मेरे दस्ताने वाले पक्षियों की आवाज थोड़ी रबड़ जैसी है, लेकिन आप मेरे कहने का मतलब तो समझ ही गए होंगे, है ना? अब आप सोच रहे होंगे कि फॉली आर्टिस्ट ये इफेक्ट पाने के लिए असली पक्षियों को ही क्यों नहीं रिकॉर्ड कर लेते। वजह यह है कि किसी असली जानवर को रिकॉर्ड करने के लिए उन जीवों को स्क्रीन पर दिखने वाले जीवों जैसी हरकत करनी पड़ेगी और उन्हें बिना किसी शोर के रिकॉर्ड करना होगा, जो काफी मुश्किल और महंगा होता है। इसलिए ज्यादातर फिल्में फॉली से ही काम चलाती हैं। इन आर्टिस्ट के पास ऐसी कमाल की तकनीकों का पूरा टूल किट होता है, जैसे कि उन दस्तानों को पहनकर रेत से ढके हुए फर्श को रगड़कर किसी रेंगते हुए सांप की आवाज पैदा करना। जानवरों की आवाजों की नकल करते समय फॉली आर्टिस्ट आमतौर पर एकदम असली जैसी आवाजें बनाने की कोशिश करते हैं, पर कभी कभी साउंड डिजाइनर असलियत का त्याग करते हुए सीन के लिए सबसे नाटकीय साउंड इफेक्ट पैदा करने पर फोकस करते हैं। इसका एक प्रमुख उदाहरण द लायन किंग में देखने को मिलता है, जो कि एक डिज्नी फिल्म है जिसमें ढेर सारे शेर जीवन के चक्र के बारे में गाते दहाड़ते रहते हैं। मुफासा की दहाड़ बहुत ही पावरफुल लगती है, लेकिन ये किसी शेर की आवाज नहीं है, बल्कि फ्रैंक वेल्कर नाम के एक शख्स की कूड़ेदान में चिल्लाने की आवाज है। Great. Yeah, that was good. फिल्म में इंसानों जैसी पर्सनैलिटी वाले शेरों को दिखाया गया है, इसलिए डिज्नी चाहता था कि हर एक शेर की दहाड़ भी उसकी पर्सनैलिटी के हिसाब से हो। इसके लिए उन्होंने मशहूर साउंड एक्टर फ्रैंक वेल्कर की मदद ली। इससे वो इन शेरों की गुर्राहट में थोड़ा सा इंसानी टच जोड़ पाए और मेटल के कूड़ेदान की प्राकृतिक प्रतिध्वनि की मदद से उन्हें असल दहाड़ में ज्यादा दमदार बनाया जा सका। एक दहाड़ते शिकारी से दूसरे की ओर बढ़ते हुए आइए इतिहास के सबसे मशहूर मूवी मॉन्स्टर्स में से एक पर नजर डालते हैं। जुरासिक पार्क में टीरेक्स की आवाजें अब तक की सबसे बड़ी फॉली कामयाबियों में से एक है। उपयुक्त रूप से इसके चलने की आवाज असल में गिरते हुए रेडवुड पेड़ से ली गई है और इसकी सांस एक व्हेल के ब्लोहोल से। लेकिन इस राक्षस की साउंड डिजाइन के कुछ हिस्से आश्चर्यजनक रूप से छोटी चीजों से लिए गए हैं, जैसे इसकी मशहूर दहाड़ एक हाथी के बच्चे की आवाज के इर्द गिर्द बुनी गई थी। दहाड़ को विकसित करते समय साउंड डिजाइनर्स ने एक शेर और एक मगरमच्छ द्वारा की हुई आवाज को मिलाया और हाथी के बच्चे की रिकॉर्डिंग की पिच को कम कर दिया, जिससे उन्हें टीरेक्स द्वारा निकाली जाने वाली सभी आवाजें मिल गईं, लगभग सभी आवाजें। फॉली टीम के पास अभी भी कुछ आइडियाज बाकी थे, जैसे कि इस सीन को ले लीजिए। एक साउंड डिजाइनर ने गौर किया कि टीरेक्स अपने सिर को आगे पीछे हिला रहा था, जैसे कि कोई कुत्ता अपने खिलौने से खेल रहा हो। सो उन्होंने एक जैक रसल को खेलते हुए रिकॉर्ड करते हुए उसकी गुर्राहट को कैप्चर कर लिया। साइंस फिक्शन की बात करते हुए डायनासोर से दूर अब आकाशगंगा की ओर बढ़ते हैं। स्टार वॉर्स फ्रेंचाइजी मशहूर साउंड इफेक्ट से भरी पड़ी है और उनमें से कई मशहूर साउंड डिजाइनर बेन बर्ड द्वारा बनाए गए थे। बट ने शुरू से ये स्टार वॉर्स पर काम किया है और जब लाइट सेबर के लिए साउंड बनाने का समय आया तो उन्होंने इस तरह के एक मूवी प्रोजेक्टर की आवाज को रिकॉर्ड करते हुए शुरुआत की।
फिर बेन ने एक माइक्रोफोन लिया और इसे पुराने जमाने के एक टीवी के सामने रखकर ये साउंड बनाई, जिससे एक भिनभिनाने वाली प्रतिक्रिया पैदा हुई। इन तत्वों ने लाइट सेबर का निर्माण किया, लेकिन बेन जानते थे कि हथियार को हवा में लहराते वक्त साउंड को थोड़ा बदलना होगा। इसे हल करने के लिए उन्होंने एक स्पीकर पर भिनभिनाने की आवाज बजाते हुए उसके सामने एक माइक को पात्रों की हरकत के हिसाब से घुमाया। जब बेन ने इन साउंड्स को मिक्स किया तो लाइट सेबर का काम पूरा हो गया और अब उन्हें स्टार वॉर्स के दूसरे मशहूर हथियार ब्लास्टर्स पर काम करना था। कमाल की बात है, बेन ने इस साउंड के पेंसिल्वेनिया में हाइकिंग करते वक्त गलती से इसको विकसित किया। जब वो पोकोनो पर्वतों में एक रेडियो टावर के नीचे पहुंचे तो उनका बैकपैक एक स्टील के तार में फंस गया, जिससे इस तरह की एक तेज आवाज आई। बर्ट को यह साउंड बहुत ही पसंद आई, इसलिए बाद में वो अपने रिकॉर्डिंग उपकरण को एलए के पास स्थित ऐसे ही एक रेडियो टावर पर ले गए और एक रिंच से उसके तारों पर वार करने लगे, जिससे स्टार वॉर्स के ब्लास्टर्स की साउंड पैदा हुई। हथियारों का काम खत्म करने के बाद बेन को फिल्म की स्टारशिप पर काम करना था। टाई फाइटर की आवाज बहुत ही मशहूर है और अविश्वसनीय रूप से ये 1958 की फिल्म द रूट्स ऑफ हेवन के एक चिल्लाते हुए हाथी से ली गई। ये ऑडियो स्टार वॉर्स की कुछ उन ध्वनियों में से एक है जिसे बर्ट ने खुद नहीं बनाया था, लेकिन हाथियों का इस्तेमाल करने का उनका ये आइडिया जाहिर है बहुत ही सफल रहा, क्योंकि टाई फाइटर की जानवर जैसी आवाज फिल्म इतिहास की सबसे जानी पहचानी आवाजों में से एक बन चुकी है। ब्लास्टर्स, लेजर, तलवारें और अंतरिक्ष यान के अलावा साउंड डिजाइनर्स को अक्सर ऐसी आवाजों पर काम करना पड़ता है जो इतनी हाईटेक नहीं होती हैं। उदाहरण के लिए घोड़े पर सवार एक बहादुर योद्धा। घोड़ों की आवाज की सटीक नकल बनाना फॉली आर्टिस्ट के लिए रोज का काम है, लेकिन ये एक ऐसी प्रक्रिया है जिसमें कई चरण होते हैं। सबसे पहले वे घोड़े की हरकत के हिसाब से जमीन पर किसी कठोर चीज को मारकर घोड़े के टापों पर काम करते हैं। फिर वो जंजीरों और चमड़े को हिलाकर घोड़ी की काठी और लगाम की नकल बनाते हैं। फिर अगर घोड़े पर कोई योद्धा सवार है तो वे अपने शरीर पर मेटल की कुछ शीट्स लगाकर पकड़कर ऊपर नीचे उछलते हुए बख्तर की आवाज पैदा करते हैं। ये आवाजें अपने आप में बहुत ज्यादा विश्वसनीय नहीं लगती, बल्कि सच कहूं तो बहुत ही अजीब लगती हैं, लेकिन आपस में मिलाए जाने पर वो बिल्कुल सर पर दौड़ते हुए किसी घोड़े की तरह ही सुनाई देती हैं। तलवारों और काठी से आगे बढ़ते हुए चलते हैं हाथापाई की तरफ। एक्शन फिल्में लोगों के एक दूसरे के चेहरे पर मुक्का मारने के इर्द गिर्द बनती हैं और एक फॉली आर्टिस्ट अक्सर कच्चे मांस के टुकड़ों पर मुक्के मारकर ही आवाजें पैदा करता है। सोचिए, लोग कच्चे मांस पर महज मुक्के मारकर ही पैसे बना ले रहे हैं। यह तरीका बहुत ही आम है, लेकिन एमी अवार्ड के लिए नॉमिनेटेड फॉली आर्टिस्ट सना केली ने दिखाया कि ये इफेक्ट पैदा करने के लिए गोश्त की दुकान पर जाना जरूरी नहीं है, बल्कि एक बॉक्सिंग ग्लव्स, एक सूटकेस और एक डेनिम का भी यूज किया जा सकता है। सूटकेस का खोखलापन साउंड को एक बेहतरीन नेचुरल भारीपन प्रदान करता है, जो हमारे फॉली हीरोज की शानदार सरलता का एक और नमूना है। लेकिन सुपर ह्यूमंस के अंगों की आवाजें बनाने की जरूरत पड़ती है और सुपर हीरो फिल्मों में बेहद क्रिएटिव फॉली एक्शन की जरूरत होती है। जब वुल्वरीन ने 2000 में अपने पंजों को पहली बार स्क्रीन पर दिखाया तो फॉली आर्टिस्ट ने म्यान से चाकू निकालने की आवाज को चिकन का टुकड़ा चीरने की आवाज के साथ जोड़ दिया। देखिए, क्या यहां आप उन आवाजों को सुन सकते हैं? जैसा कि आपने अभी सुना, फाइनल साउंड धातु और मार्शल दोनों की और फॉक्स की एक्स-मैन फ्रेंचाइजी में इसका इस्तेमाल किया गया।
इसे एक्समैन 2 में एडमेंटियम के पंजे वाली खलनायिका लेडी डेथ स्ट्राइक के लिए भी फिर से इस्तेमाल किया गया। चिकन वाकई में मल्टी टैलेंटेड गोश्त होता है मेरे भाई। फिल्मों की लड़ाई चाहे पंजे से हो या मुट्ठी से, अक्सर चोटों का कारण बनती है, और जब फिल्म में किसी किरदार का हाथ पैर टूटता है तो फॉली आर्टिस्ट को उस भयानक आवाज की नकल बनानी पड़ती है। यह साउंड इफेक्ट दर्दनाक लग सकता है, लेकिन असल में ये मुट्ठी भर सैलरी को तोड़कर बनाया जाता है जब किरदार घायल होता है। मैंने भी एक टूटे हुए हाथ या पैर की नकल करने के लिए सैलरी तोड़ी और मैक्सिमम इफेक्ट के लिए क्लिप को तेज कर दिया, लेकिन अलग अलग हड्डियों के लिए अलग अलग साउंड इफेक्ट्स की जरूरत होती है। जब टर्मिनेटर 2 की साउंड टीम ने इस कुचली हुई खोपड़ी की नकल पर काम किया तो इसके लिए उन्होंने एक मुट्ठी पिस्ता लेकर उसे अपने हाथों में कुचल दिया। जब मैंने इस साउंड को फिर से बनाया तो ये फिल्म में मौजूद साउंड से बिल्कुल मेल नहीं खाती थी, लेकिन एडिटिंग सॉफ्टवेयर की मदद से ऑडियो में थोड़ा बदलाव करने के बाद ये सीन में काफी हद तक फिट हो गई। पर यह इकलौता मौका नहीं था जब टर्मिनेटर 2 की साउंड टीम ने इफेक्ट पैदा करने के लिए चिकन का सहारा लिया हो। फिल्म में एक आकार बदलने वाला तरल धातु का रोबोट T-1000 सारा कॉर्नर का पीछा कर रहा होता है। जब T-1000 को गोली मारी जाती है तो गोलियां उसके तरल शरीर से होकर गुजरती हैं और दूसरी ओर से बाहर निकलते समय गीली आवाज करती हैं। ये साउंड पैदा करने के लिए फॉली आर्टिस्ट को कुछ चिपचिपा और थोड़ा वजनदार चीज की जरूरत थी, और उन्होंने एक पीने का ग्लास लेकर उसे दही की एक बड़ी बाल्टी में गिराकर ये इफेक्ट हासिल कर लिया। बहुत ही बढ़िया। अब तक हमने गोली लगने के घाव और टूटी हुई हड्डियों को देखा, सो चलिए अब हॉलीवुड के रोमांटिक साइड की तरफ बढ़ते हैं। पर्सनली बताऊं तो मुझे रोमांटिक फिल्में जरा भी पसंद नहीं है, लेकिन जिस तरह फॉली आर्टिस्ट रोमांटिक सीन्स पर काम करते हैं वो तो और भी अजीब है। अगर किसी सीन में दो किरदार आपस में चुम्बन करते हैं तो जाहिर है फॉली आर्टिस्ट रिकॉर्डिंग बूथ में एक दूसरे को चूमने तो लगेंगे नहीं, बल्कि वो इसका साउंड इफेक्ट पैदा करने के लिए अपने हाथों को चूमते हैं। मुझे यकीन है कि जेम्स कैमरून की टाइटैनिक पर काम करने वाले फॉली आर्टिस्ट फिल्म के ढेर सारे रोमांटिक सीन्स पर काम करते समय अपने हाथों से बड़ी अच्छी तरह से वाकिफ हो गए होंगे। लेकिन जहाज अंत में डूब जाता है, जिससे दोनों प्रेमी बर्फीले अटलांटिक महासागर में तैरते रह जाते हैं। Come back. Come back. इस सीन में जब रोज अपना सर हिलाती है तो उसके जमे हुए बाल लकड़ी के दरवाजे से उखड़ते हैं जिस पर वो तैर रही होती है। इससे एक महीन सी बैकग्राउंड साउंड पैदा होती है, जिसे फॉली टीम ने एक पत्ता गोभी को पूरी तरह से जमा कर उसकी पत्तियों को छीलते हुए बनाया था। यह साउंड बड़ी महीन थी, जो दिखाती है कि फिल्मों की साउंड टीम्स डिटेल्स पर किस हद तक ध्यान देती है। लेकिन साउंड डिजाइनर बर्फ के बहुत बड़े टुकड़ों पर भी काम करते हैं। इस टूटते हुए ग्लेशियर की आवाज बहुत ही पॉपुलर है, लेकिन आश्चर्यजनक रूप से इसे बहुत ही छोटी चीज से बनाया जा सकता है। जब इस बूटे को सूखे संतरे पर खुरचा जाता है तो ये बिल्कुल बर्फ के चटकने जैसी आवाज पैदा करता है, लेकिन फिर भी ये किसी टूटते हुए ग्लेशियर जितनी तो पावरफुल लगती नहीं है। नतीजतन फॉली आर्टिस्ट इस साउंड को डिस्टॉर्शन इफेक्ट, फ्रीक्वेंसी इक्वलाइजेशन और रिवर्ब की मदद से डिजिटली एडिट करते हैं ताकि इसे सीन में बेहतर ढंग से फिट किया जा सके। ऑडियो एडिटिंग जाहिर तौर पर बड़ी मददगार साबित होती है, लेकिन फॉली आर्टिस्ट अक्सर कम से कम एडिटिंग के साथ पूरी तरह से असली साउंड पैदा करने की कोशिश करते हैं। उदाहरण के लिए किसी औरत द्वारा टेबल पर अपने लंबे नाखून टैप करने का सीन ले लीजिए। छोटे नाखूनों वाला शख्स होने के नाते आपको लग रहा होगा कि फॉली आर्टिस्ट स्टीफन फ्रेंटिसेली को इस सीन के लिए साउंड बनाने में बड़ी मशक्कत करनी पड़ती होगी, लेकिन स्टीफन अपने नाखूनों वाले दस्तानों की मदद से जब चाहें इस तरह के साउंड को पैदा कर सकते हैं।
इन दस्तानों से वे लंबे नाखूनों समेत टेक्सटिंग की साउंड तक की नकल कर सकते हैं। लेकिन स्टीफन इकलौते ऐसे फॉली आर्टिस्ट नहीं है जो ऐसे जुगाड़ों की मदद से साउंड इफेक्ट पैदा करते हैं। जब फॉली आर्टिस्ट अलेक्सा कोलाकोविक को इस बंदूकधारी की साउंड बनानी थी, तो उन्होंने मेटल लगा हुआ एक बैग उठाकर उसे बंदूक की तरह पहन लिया और चरित्र की हर हरकत की नकल करते हुए काम पूरा किया। बेशक इस तकनीक और इसके जैसे अन्य तरीकों का इस्तेमाल करके किसी भी चलते फिरते बंदूकधारी की आवाज बनाने के लिए इसका इस्तेमाल हो सकता है, जिसमें फोर्टनाइट जैसे वीडियो गेम के किरदार भी शामिल है। शुक्र है, क्योंकि ये रिकॉर्डिंग बूथ में किसी असली पागल बंदूकधारी को बुलाने से ज्यादा सुरक्षित है भाई। एक बैग उठाकर उसे इधर उधर फेंकना किसी बंदूकधारी की आवाज की नकल करने का एक बहुत ही आसान तरीका लगता है, लेकिन पता चला कि इसी तरह से एक पूरी की पूरी सेना की आवाज की नकल भी की जा सकती है। 1960 की स्पार्टगस में साउंड इफेक्ट जैक फोली द्वारा बनाए गए थे, जो फॉली आर्ट के असल आविष्कारक हैं। जैक ने आज फॉली में इस्तेमाल की जाने वाली बहुत सी तकनीकों का निर्माण किया था, और जब उन्हें इस ऐतिहासिक सेना की आवाज पैदा करने का काम सौंपा गया, तो इसके लिए उन्होंने अपनी कार की चाबियां निकाल लीं। चाबियों की धातु की झनकार आश्चर्यजनक रूप से टकराते कवच की आवाज जैसी होती है, और साउंड ट्रैक में ड्रम एक पावरफुल म्यूजिक पैदा करते हैं। सेना की नकल करने के लिए चाबियों का यूज करना वाकई एक बड़ी सिंपल ट्रिक है, लेकिन कभी कभी किसी बड़ी चीज की आवाज की नकल करने का सबसे अच्छा तरीका होता है कोई उतनी ही बड़ी चीज का यूज करना। रेडर्स ऑफ द लॉस्ट आर्क के सीन में एक बड़ा सा बोल्डर एक प्राचीन मकबरे में लुढ़कते हुए इंडियाना जोन्स का पीछा करता है। दुर्भाग्य से साउंड डिजाइनर्स के पास कोई बोल्डर नहीं था, इसलिए उन्हें एक भारी लॉन रोलर और एक होंडा स्टेशन वैगन को एक टीले की चोटी पर ले जाकर उन्हें नीचे की ओर धकेलते हुए साउंड की नकल बनानी पड़ी। आश्चर्य की बात नहीं कि ढलान से लुढ़कने पर इन भारी चीजों की आवाज किसी बोल्डर की तरह लग रही थी, जिससे सीन के लिए एकदम परफेक्ट ऑडियो प्राप्त हुई। आइए स्टीफन स्पीलबर्ग की एक दूसरी फिल्म की बात करते हैं, जिसमें एक बेचारा एलियन अपने घर फोन करना चाहता है। ईटी पर काम करते समय स्पीलबर्ग ने अपने एलियन की आवाज तरल और दोस्ताना बनाने के लिए फॉली आर्टिस्ट जॉन रोव को काम पर रख लिया। कई एक्सपेरिमेंट्स के बाद रोवे ने एक प्लास्टिक टब में रखी कलेजी और पॉपकॉर्न हिलाकर और जेलों से भरी टी शर्ट को ऐंठ कर एक एलियन की आवाज की नकल की, जिससे कुछ ऐसी आवाज प्राप्त हुई। जब ये एलियन चलता है तो तीनों ही आवाजें साफ सुनाई देती हैं, और रोव को इस अनूठी फॉली ने उन्हें साउंड डिजाइन के लिए 2 ऑस्कर दिला दिए। जरा सोचिए। और यहाँ मेरी मम्मी हमेशा मना करती रहती है कि खाने की चीजों से खेलना नहीं चाहिए। जेलों को हिलते हुए देखकर मुझे भूख लग गई। चलिए देखते हैं कि फॉली आर्टिस्ट फल खाने की आवाज की नकल आखिर कैसे करते हैं। नेचर फिल्म्स में कोई भी हाई क्वालिटी साउंड कैप्चर करने के लिए कैमरा आमतौर पर जानवरों से बहुत ही दूर होता है, और फॉली आर्टिस्ट को वो मिसिंग ऑडियो पैदा करनी पड़ती हैं। जी हाँ, जब भी कोई जानवर स्क्रीन पर कुछ खाता है तो हमारे पुराने दोस्त स्टीफन जैसे फॉली आर्टिस्ट उनकी नकल करने के लिए तरह तरह की चीजें खाते हैं, वो भी किसी बंदर या घोड़ी की तरह। आइए आप खाना खाने से खाना पकाने की ओर बढ़ते हैं और सुनते हैं डिज्नी की रेटाटुई में पकाए जा रहे स्वादिष्ट सूप की आवाज। जब रेमी द रैट इस सूप को उबालता है तो आपको शायद लगेगा कि एक बड़े से पैन में जड़ी बूटियां और सब्जी उबालने की आवाज आ रही है, लेकिन अभी आपने जो आवाज सुनी वो दरअसल में
मैं हूँ, पानी के एक गिलास में स्ट्रॉ फूंक मारते हुए। जब मैं पानी के बुलबुले बनाता हूँ तो ये बिल्कुल रेमी का सूप उबालने जैसा सुनाई देता है, और यही वो तरीका है जो हॉलीवुड में आमतौर पर किसी भी उबलते हुए तरल की आवाज की नकल करने के लिए इस्तेमाल किया जाता है, चाहे फिर वो किसी चुड़ैल की कढ़ाई हो या केमिस्ट्री का कोई एक्सपेरिमेंट। Perchloric acid, a smidge of cobalt, a hint of hydrogen peroxide. फॉली आर्टिस्ट अक्सर तालाब, झील, नदियों और समंदर वगैरह से जुड़े सीन्स पर काम करते हैं। साउंड डिजाइनर आमतौर पर इन आवाजों को रिकॉर्ड करने के लिए समंदर किनारे नहीं जाते, क्योंकि किसी हाई एंड फॉली स्टूडियो में समंदर या स्विमिंग पूल की आवाजों की नकल करने के लिए अक्सर एक बड़ा सा कंक्रीट पुल होता है। बेशक फिल्मों में पानी का सबसे आम यूज है बारिश की आवाज की नकल करना। रियल फॉली साउंड की सना केली बारिश की नकल करने के लिए वाटरिंग कैन का यूज करती हैं, और वो सीन के हिसाब से अलग अलग मटीरियल्स पर पानी डालती हैं। अगर बारिश कार पर गिर रही है तो वो पानी को मेटल की एक शीट पर डालेंगी, लेकिन अगर सीन बदल जाता है तो वो आसानी से मेटल की जगह छाते जैसे किसी दूसरे मटेरियल का यूज कर सकती हैं। अगर कोई फॉली आर्टिस्ट अपने हाथ गीले किए बगैर बारिश की आवाज की नकल करना चाहता है तो वो एक फ्राइंग पैन की मदद से ऐसा इफेक्ट पा सकता है, जैसा कि चार्ली कुक ने यहाँ करके दिखाया है। चार्ली साउंड इफेक्ट बनाने के लिए नए नए तरीके खोजने में माहिर हैं, और नाश्ते वाले समाधान के साथ वो ये साबित करते हैं कि खाने पीने की चीजों को भी ऐसे कमाल के इफेक्ट के लिए यूज किया जा सकता है जो कि शानदार साउंड और उससे भी बेहतर खुशबू देते हैं। लेकिन अगर फिल्मों में कोई ऐसी जगह जहां बारिश हमेशा देखने को मिलती है तो वो है एक जॉनर की अंधेरी तूफानी रातें। जी हाँ, हॉरर। सॉरी, हॉरर फिल्म्स ऑडियंस को डराने के लिए कई अनोखे साउंड इफेक्ट यूज करती हैं, जिसका सबसे बेहतरीन एग्जांपल है किसी भूतिया घर की फर्श का कोई चरमराता हुआ बोर्ड। एक पेशेवर फॉली स्टूडियो में आमतौर पर चरमराती लकड़ी का एक पैनल होता है जो नए इफेक्ट को सटीक रूप से फिर से पैदा करने देता है। लेकिन अगर आप फॉली स्टूडियो तक नहीं पहुंच सकते तो भी आप किसी गुब्बारे को रगड़कर घर पर ये साउंड इफेक्ट को पैदा कर सकते हैं, जैसे कि डच फॉली आर्टिस्ट पूल्स ने यहां पर करके दिखाया है। हॉरर पर ही रहते हुए अब चलते हैं अ क्वाइट प्लेस की तरफ, जो अंधे एलियंस पर बेस्ड एक फिल्म है जो अपने शिकार को सुनने के लिए अपने सुनने की हाइपर सेंसिटिव क्षमता का यूज करते हैं। फिल्म के साउंड डिजाइनर इन राक्षसों की सुनने की क्षमता की नकल करने के लिए एक इको लोकेशन इफेक्ट बनाना चाहते थे, जैसे वे इलेक्ट्रिकल के साथ एक मार्शल ध्वनि देना चाहते थे। ये रही वो आवाज, और उन्होंने इसको बनाया कैसे? अंगूर के एक ढेर को टेजर का झटका देकर। साउंड डिजाइनर्स ने टेजर की क्लिक को उभारने के लिए टेजर के इलेक्ट्रिकल पल्स की आवाज को धीमा किया, जिससे एलियंस की इको लोकेशन के लिए एकदम परफेक्ट साउंड मिल गई। क्या किसी और को भी ऐसा लगता है कि इन फॉली आर्टिस्ट को सिर्फ मजे करने के लिए पैसे दिए जाते हैं? मैं भी ये काम करने के लिए तैयार हूँ, क्योंकि ऐसी बहुत कम नौकरियां होंगी जहाँ पर फलों पर बिजली का झटका मारने का काम आए दिन होता हो। शुक्र है कि कुछ मूवीज के मॉन्स्टर बड़ी आसानी से बनाए जा सकते हैं। 2021 की महाकाव्य मूवी ड्यून में एक मशहूर विशालकाय कीड़ा दिखाया गया है जो एक रेगिस्तानी ग्रह पर रेत के नीचे दौड़ता है और अपने शिकार को अंदर चूस लेता है। सैंडवॉर्म के निगलने का तरीका वाकई राक्षसी है, लेकिन असल में ये मार्क मैगिनी नामक एक फॉली आर्टिस्ट हैं जो माइक को अपने मुंह में डालकर ढेर सारी हवा अंदर खींचते हैं। जब हवा माइक के ठीक बगल से गुजरती है तो गर्जना वाली एक तेज आवाज पैदा होती है, जिससे उनके इंसानी मुंह से एलियन के निगलने की आवाज पैदा हुई। भले ही बाद में उसमें थोड़ी सी एडिटिंग की जरूरत पड़ी। विशाल एलियन जीवों की थीम को ध्यान में रखते हुए बता दें कि अवतार फिल्म में
बेंची को विकसित करते समय जेम्स कैमरून ने अपनी साउंड टीम को एक ऐसा अजीबोगरीब जीव रचने को कहा जिसे फिल्मों में अब तक कभी ना देखा गया हो। बेंची की चीखें एकदम एलियन जैसी लगती हैं, लेकिन पता चला कि वो युवा हंसों की फुफकार, घोड़ों की भारी सांस और कई तरह के सरीसृपों की फुंकार इनसे मिलकर बनी है। नतीजे में मिलने वाला कॉम्बो एक ऐसे प्राणी की आवाज थी जो शायद इस पृथ्वी पर मौजूद ही ना हो, क्योंकि इसमें पहले से ही कई प्राणियों की आवाज मौजूद है। इसके उलट ये जरूरी नहीं कि साइफाई किस्से कहानियों के सभी मनगढ़ंत जीव अवतार के बेंची जितने बड़े हों। फैंटेसी फिल्म योर हाइनेस पर काम करते समय महान स्टीफन फ्रेटिसेली ने कुछ सूखे समुद्री शैवाल लेकर उसे घूमते हुए साइकिल के पहिए के सामने रखकर परी के पंखों की फड़फड़ाहट की आवाज पैदा कर दी, जो कि बहुत ही दिलचस्प है। बदनीयत प्रोड्यूसर्स और भयानक ट्रैफिक वाले हॉलीवुड में आप बहुत ज्यादा समय बिताना नहीं चाहेंगे, तो चलिए एक पल के लिए फिल्मी दुनिया को छोड़ देते हैं, क्योंकि आज मैं दुनिया के सबसे ज्यादा बिकने वाले वीडियो गेम माइनक्राफ्ट के साउंड्स को फिर से पैदा करने की कोशिश करूंगा। इस क्लिप का ऑडियो सुनकर आपको लग सकता है कि स्टीव घास पर चल रहा है, लेकिन असल में ये मेरी जीन्स पर टूथब्रश चलाने की आवाज है, जो कि एक बड़ा ही आम फॉली मेथड है। और ये है गेम की ओरिजिनल साउंड। तुलना के लिए इसके बाद आइए डैमेज की साउंड सुनते हैं। यह साउंड किसी भी माइनक्राफ्ट प्लेयर के दिल में खौफ जरूर पैदा करेगी, और एक भरी हुई माचिस लेकर उस पर बार बार पैन मारकर यह आवाज पैदा की जा सकती है, जैसे कि मैंने ये साउंड पैदा करने के लिए किया था, जो अभी अभी आपने सुनी। अब चूंकि हमारी हेल्थ कम हो चुकी है, हमें कुछ खा पीकर इसे फुल करने की जरूरत है। यह साउंड पैदा करने के लिए मैंने बस कुछ चीटोस को आक्रामक रूप से काटने के लिए एक चाकू का इस्तेमाल किया, जिससे एक तेज कुरकुराहट पैदा हुई। एक बार जब आपकी हेल्थ फुल हो जाए तो आप माइनिंग शुरू कर सकते हैं। मिट्टी के टुकड़े को तोड़ने की आवाज के लिए कुछ कंकड़ों को एक दफ्ती के डब्बे में डालकर हिलाने का सहारा लिया जा सकता है। रेत खोदे जाने के लिए ऐसे तरीके का यूज किया जा सकता है। इस साउंड को फिर से बनाने के लिए खुदाई करते वक्त मेटल के एक डिब्बे में कंकड़ डालकर हिलाना, और फिर ढेर को तोड़ने के लिए एक पन्नी को अपने हाथों में रखकर तेजी से खींचना शामिल है। इस खुदाई के बाद अब हम अपने बेस पर वापस जाकर आग के पास बैठ सकते हैं। इस गर्म साउंड इफेक्ट को बनाने के लिए आपको बस कुछ बबल रैप चरचराने, जबकि आग की चटकन पैदा करने के लिए कुछ बबल्स को अलग से फोड़ना है। किसे पता था कि प्लास्टिक इतनी कोजी साउंड पैदा कर सकती है भाई। चलिए अब वापस हॉलीवुड की तरफ चलते हैं और फिल्मों में यूज किए जाने वाले एक सबसे भ्रामक साउंड इफेक्ट को देखते हैं। जब आप अमेरिकी बियाबानों पर उड़ान भरते हुए किसी बाल्ड ईगल को इमेजिन करते होंगे तो शायद उसके इस तरह से चीखने की कल्पना करते होंगे। ये काफी जानी पहचानी आवाज है और उतनी ही अमेरिकी है जितनी किसी वॉलमार्ट में मोबिलिटी स्कूटर पर धर धर घूमना। लेकिन असल में अमेरिका की राष्ट्रीय शक्ति और स्वतंत्रता का ये प्रतीक पक्षी वास्तव में एक महिमा मंडित सीगल है। इस गलत धारणा का जन्म हॉलीवुड के शुरुआती दिनों में हुआ था, जब कुछ अज्ञात साउंड डिजाइनर्स ने ईगल की आवाज की जगह लाल पूंछ वाले बाज की आवाज बजानी शुरू कर दी।
इन साउंड डिजाइनर्स ने ठाना कि इतने शक्तिशाली पक्षी के लिए बाज की आवाज ज्यादा ठीक थी और आधुनिक फिल्में आज भी उड़ते हुए ईगल वाले सीन में इस शिकारी की आवाज यूज करती हैं। पक्षी की नकल करने से लेकर अंगूरों पर टेजर मारने तक आज हमने कुछ अजीब और अद्भुत तरीकों के बारे में जाना है जो साउंड डिजाइनर्स द्वारा कोई साउंड इफेक्ट बनाने के लिए यूज किए जाते हैं। इसलिए सही रहेगा कि हम किसी फॉली आर्टिस्ट द्वारा यूज की गई अब तक की सबसे अजीब चीज देखकर वीडियो खत्म कर दें। द लाइट हाउस 2019 की एक अजीब और कमाल की मनोवैज्ञानिक थ्रिलर है। द लाइट हाउस 2019 की एक अजीब और कमाल की मनोवैज्ञानिक थ्रिलर है जिसके दो किरदार जब देखो एक दूसरे पर पादते रहते हैं। साउंड एडिटर डेमियन वोल्पे फिल्म को पागल कर देने वाली पादों के डिजाइन को लेकर ज्यादा कुछ नहीं कहते, लेकिन उन्होंने पुष्टि की है कि उनकी टीम ने साउंड को पूरी तरह स्टूडियो में ही बनाया था। डेमियन द्वारा खुलकर ना बताए जाने के कारण हम पक्के तौर पर तो नहीं जान सकते कि पाद कैसे बनाई गई थी, लेकिन इस बारे में बताने में उनकी शर्म ने एक अफवाह को जन्म दिया है। फॉली आर्टिस्ट ने शायद एक माइक में पाद कर उस साउंड को हॉलीवुड की एक मशहूर फिल्म में यूज कर दिया। सिनेमा की ये सुंदरता, ये सीन। और अब हम फेमस साउंड इफेक्ट्स वाली अपने इस यात्रा के अंत तक पहुंच चुके हैं। कौन सी फॉली टेक्निक ने आपको सबसे ज्यादा हैरान किया? नीचे कमेंट बॉक्स में आकर बताएं। और देखने के लिए शुक्रिया।